Hello and namaste to all. I am Anvesha Goswami and I am back with another Hilti Live episode just for you. Before we begin, I am just going to give a couple of minutes to let most of our viewers join. In the meanwhile, I would just like to remind our viewers that last month we had an episode for our contractor friends on rebarring, wherein we discussed the basics of designing the Hilti portfolio of rebarring chemicals and the correct way of installing a rebar. So if you missed the episode, please log on to our Hilti India's YouTube channel, or you can also watch the episode on our Facebook page. So I guess it's 1 minute and our viewers are joining, so we can begin with our episode today. As you can see, today I'm sitting at our headquarters, which is located in Gurugram. And today's episode is going to be a bit different because we have a very special guest joining with us, who is the technical applications expert working at our headquarters here. And let's welcome Mr. Prashant Sharma. Hi Prashant, and thank you for your time for joining us with Hilti Live episode. Hi Anvesha, good afternoon. Good afternoon. I am really very excited because this is my first Hilti Live video. Right. And another thing which makes me very excited is the technical topic which you have really brought up. Right. Kya hota hai ki in our construction industry, the technical knowledge, the technical aspects bahut important hai. Right. So just to remind our viewer friends, today's episode is for our specifier friends, our designers community, and the topic for today is rebarring for specifiers. So let's start our today's episode. Sure. And Prashant, before we begin, I'd just like to add to everybody's notice that here I can see a picture of a skeleton kept here, and somehow this picture is reminding me of my biology lessons from school. Please disclose this for us. I thought tum isko dekh ke dar jaogi pehle, ha? Dari to nahi ho? Nahi, nahi. Okay. So the very intention of keeping this picture here is कि हम जब चीजें अपने रियल वर्ल्ड से कनेक्ट करते हैं ना, right. तो हम बहुत चीजें बेटर समझ पाते हैं. right. ठीक है, तो क्या है कि लाइक हमारा एक स्ट्रक्चर है, सिमिलरली बिल्डिंग का एक स्ट्रक्चर है. right. ठीक है, सो आई आस्क यू वन वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, कि अगर आप ह्यूमन बॉडी से एक बोन निकाल के एक मंकी की बोन उसको रिप्लेस कर दो, मंकी का भी हाथ है, ह्यूमन का भी हैंड है, right. दोनों का दोनों चीजें पकड़ने के काम आती हैं, right. ठीक है, कैन यू डू इट? वेल, इस रिस्पेक्ट में मैं यही बोलूंगी कि दो द एप्लीकेशंस आर सेम, बोथ आर बोन्स फ्रॉम आर हैंड, बट दे आर वेरी डिफरेंट, वी कैन नॉट डू दैट. राइट गाइज, प्लीज लेट अस नो व्हाट यू गाइज थिंक इन द कमेंट सेक्शन बिलो. सो प्रिसाइजली क्या होता है कि हर चीज का एक पर्पज है परफॉर्म करने का, एवरीथिंग इज यूनिक. सो नाउ इफ आई रिलेट इट टू द बिल्डिंग, एवरी कनेक्शन टाइप इज यूनिक, एवरी बिल्डिंग इज यूनिक. आप देखो कितनी सारी बिल्डिंग्स है, कहीं पर कमर्शियल है, कहीं पर हॉस्पिटल्स हैं, तो कहीं पर रेजिडेंशियल है. यू कैन नॉट जनरलाइज द थिंग्स. ठीक है, तो अगर मेरी बिल्डिंग्स यूनिक हैं तो उनके डिजाइन के पैरामीटर्स भी यूनिक होंगे. किसी को रिक्वायरमेंट होगा बहुत ज्यादा फायर सेफ्टी का, किसी का रिक्वायरमेंट होगा मे बी क्रोजन रेजिस्टेंस का, किसी का रिक्वायरमेंट होगा मेरे को साइज़मिक जोन 5 में है जैसे दिल्ली एनसीआर. ठीक है, सो एवरी बिल्डिंग टाइप इज यूनिक, एवरी कनेक्शन टाइप इज यूनिक. अगर ये तो बहुत बड़ी बड़ी बात है, अगर मैं थोड़ा सा और क्लोज जाऊँ, हर बिल्डिंग में ग्रेड ऑफ कॉन्क्रीट अलग होगा, रीबार डायाज अलग अलग होंगे. मैं एक एग्जाम्पल लेकर चलता हूँ, ये मेरा कॉलम है, ये एक उसके साथ मेरे को बीम कनेक्ट करना है. इस बीम के अंदर 16 का भी बार हो सकता है, 20 का भी बार हो सकता है. क्यों होता है? मैं क्यों हमेशा 16 का बार बीम के अंदर नहीं रख सकता? वेरी रीजन इज कि लोड्स चेंज होते हैं, बिल्डिंग के ऊपर जो फोर्सेज आ रही हैं वो चेंज होती है. हैव यू एवर हर्ड कि मैं एक इंजीनियर हूँ, मैंने एक 4 या 7 फ्लोर बिल्डिंग बनाई, तो अगली बिल्डिंग में मैं बना रहा हूँ तो मैं डिज़ाइन कॉपी पेस्ट कर देता हूँ? नहीं करता ना. क्यों नहीं करता? क्योंकि हर एक हर बिल्डिंग की नीड यूनिक है, उसका पर्पज ऑफ कंस्ट्रक्शन इज यूनिक. राइट. So, in very layman terms, we cannot eat every food using a spoon, right? We cannot eat soup by a fork.
So in the same way, every design is unique, right? To summarize what you just said. Yes. अगर मैं आपकी आपकी बात करता हूँ, you are a lady, you must be handling kitchen, है ना? तो कटलरी कितनी तरह की लाते हो आप? सिर्फ स्पून्स क्यों नहीं रखते हो? ठीक है, तो उस अगर मैं इसी को कंस्ट्रक्शन से रिलेट करता हूँ, तो बहुत सारी यूनिक रिक्वायरमेंट्स हैं जिसके लिए मैं चीज़ों को जनरलाइज नहीं कर सकता हूँ. मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि मैंने एक प्रोजेक्ट के अंदर एक पोस्ट इंस्टॉल रीबारिंग किया था जिसको मैंने 10 times ऑफ डायामीटर लगाया था. सो इन माई न्यू प्रोजेक्ट, ठीक है, मैं उसको भी 10 times ऑफ डायामीटर लगा सकता हूँ. या एक पुरानी बिल्डिंग में मैंने साइट पर पुल आउट टेस्ट किया था. True. तो उसमें लोड आया था से 16 के बार के लिए 87 किलो न्यूटन. ठीक है, तो मेरे इस बिल्डिंग के अंदर भी मैं उतनी ही डेप्थ पर लगाऊं तो सेम लोड आ जाएगा. क्यों नहीं आएगा? कंक्रीट कवर बदल जाएगा, ग्रेड ऑफ कंक्रीट बदल जाएगा, बार्स की स्पेसिंग बदल जाएगी, एवरीथिंग बिकम्स यूनिक. राइट, सो प्रशांत, टेल मी, यू हैव बीन इन दिस इंडस्ट्री फॉर क्वाइट सम टाइम, राइट? सो हाउ डू यू थिंक द इंडियन कंस्ट्रक्शन मार्केट हैज इवॉल्वड इन द पास्ट मे बी 20 to 30 years? सी, अगर मैं कंस्ट्रक्शन मार्केट की बात करता हूँ अन्वेषा, इट इज़ बिकमिंग मैच्योर. हाउ? अगर मैं कैसे समझता हूँ कि मैच्योर हो रही है? आप देखो, द वे वी यूज टू डिज़ाइन 25 years ago, या मैं और थोड़ा पीछे जाता हूँ 50 साल पहले, तो मेरे डिज़ाइन मेथड्स बहुत अलग थे. मेरे कॉलम का साइज इतना बड़ा होता था. आज की डेट में देखो कितना स्मार्ट एंड शार्प डिज़ाइन है. क्यों? क्योंकि मेरे को फ्लोर एरिया बढ़ाना है. ठीक है, मेरे को नए नए कोड्स इवॉल्व हुए हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज इवॉल्व हुई हैं. और इसके अंदर बेस्ट पार्ट क्या है? दो द कंस्ट्रक्शन सेगमेंट हैज़ बीन स्लो टू अडॉप्ट टू न्यू टेक्नोलॉजीज और डिजिटलाइजेशन, पर स्टिल अगर मैं ईयर ऑन ईयर ग्राफ देख रहा हूँ, सो वी आर ग्रोइंग, वी आर गेटिंग मेच्योर, वी आर गेटिंग अडेप्टेबल टू द न्यू टेक्नोलॉजीज, जिससे कि हमारे स्ट्रक्चर्स की सेफ्टी, हमारी स्पीड ऑफ कंस्ट्रक्शन, हमारी कॉस्ट की ऑप्टिमाइजेशन बढ़ रही है. सो टू जस्ट समराइज, आई कैन से दैट द 3 pillars ऑफ डिजाइनिंग आर, फर्स्ट इज कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन, सेकेंड इज प्रोडक्टिविटी, एंड थर्ड इज what's the third? So I will say it the other way around. Okay. From the point of an engineer person. Okay. The first thing which is paramount to me is safety of the structure. मेरा structure कितना भी पैसा लग रहा है, मैं जितना भी इन्वेस्ट कर रहा हूँ, what is my particular intent? कि मेरा स्ट्रक्चर खड़ा रहना चाहिए, मेरा स्ट्रक्चर नहीं गिरना चाहिए. सो फर्स्ट थिंग कम्स टू मी इज सेफ्टी ऑफ द स्ट्रक्चर और द कनेक्शन. सेकेंड थिंग कम्स टू मी इज द स्पीड ऑफ कंस्ट्रक्शन, कि मैं बहुत इजीली चीजें एग्जीक्यूट कर पाऊँ, एंड दैट्स वेयर द रोल ऑफ इंजीनियर्स कम. एंड फाइनली दिस ऑल दीज थिंग्स, अगर मैंने उसको सही से सेफली डिजाइन किया है, अच्छे से डिजाइन किया है, उसको अच्छे से कंस्ट्रक्ट कर पा रहा हूँ, it is leading to cost optimization. Right. So Prashant, इस respect में मुझे एक बहुत छोटा सा confusion है. आपने बताया that the applications have become more matured, whether it's unplanned or planned. So there must be the role of codes and compliances in the modern world, right? देखो, बहुत important point है जो आपने raise किया अन्वेषा, क्योंकि market mature हो रही है, तो regulatory authorities को, BIS को, यूरोपियन रेगुलेटरीज को, कहीं पर भी देखो, अमेरिकन, यूरोपियन, इंडियन स्टैंडर्ड्स, चीज़ें बढ़ रही हैं, चीज़ें मेच्योर हो रही हैं. सो इवन अगर मेरे को चीज़ों को सही तरीके से एग्जीक्यूट करना है, तो मेरे को कोड्स की ज़रूरत है. कोड्स का मेरे को क्या फ़ायदा है? कि मैं सही से डिज़ाइन कर पाता हूँ. तो अगर मैं स्पेसिफिक होकर बात करता हूँ पोस्ट इंस्टॉलेशन टेक्नोलॉजी की, जो कि आज की डेट में मैं बोलूँ तो वरदान है एक स्ट्रक्चर इंजीनियर के लिए भी, और जो जॉब साइट पर इंजीनियर या कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहा है उसके लिए भी. व्हाई इट इज़ अ बून, व्हाई इज इट अ वरदान? इससे उसको ईज ऑफ एग्जीक्यूशन मिल रही है. अगर मैं मेच्योरिटी की भी बात करता हूँ, तो पिछले 15 साल में लोग क्या करते थे? पहले तोड़ते थे, फिर जोड़ते थे. आज की डेट में समझ में आ गया है कि मैं इस रीबारिंग को, इस टेक्नोलॉजी को प्लान्ड वे में भी कर सकता हूँ. मैं मेट्रो स्टेशन की बात करता हूँ, अक्रॉस इंडिया इंफ्रास्ट्रक्चर में मेट्रो सबसे कॉमन एग्जाम्पल है. ठीक है, वहाँ पर डी वॉल से, जो मेरी डायफ्रेम वॉल होती है, उससे अगर मेरे को स्लैब को जोड़ना है, ठीक है, तो प्लान वे में रीबारिंग हो रही है. मेरे को पता है कि मेरी कंस्ट्रक्शन फास्ट होगी इसको करने से, रीबारिंग करने से. राइट, सो इसी रिस्पेक्ट में आई वुड जस्ट लाइक टू कट यू प्रशांत, आई वुड लाइक टू कनेक्ट विद माय व्यूअर फ्रेंड्स हियर. सो सिंस प्रशांत वाज टॉकिंग अबाउट द मेट्रो रेल, इट स्ट्रक माय माइंड दैट द चेनाब ब्रिज दैट इज बीइंग कंस्ट्रक्टेड इन कश्मीर, व्हिच इज अपेरेंटली द हाईएस्ट ब्रिज इन द वर्ल्ड,
is also a bridge which is being constructed at such a critical atmospheric condition. So how do you think rebarring plays a role in that? मैं उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को रिबारिंग से रिलेट नहीं करूंगा, बट मैं अपने स्टेटमेंट से जरूर रिलेट करूंगा अन्वेषा. कैसे कि आई एट द स्टार्ट आई स्पोक अबाउट कि हर बिल्डिंग टाइप यूनिक होती है, उसकी नीड अलग होती है, उसके ऊपर लोड, साइज़मिक लोड, स्टैटिक लोड, फायर लोड, विंड लोड, सब कुछ अलग अलग है. आपने चेनाब ब्रिज का नाम लिया, मैं स्टैचू ऑफ यूनिटी का नाम लेता हूँ. मैं गुड़गांव में बनती बिल्डिंग का नाम लेता हूँ. तो इसका मतलब क्या है कि हर बिल्डिंग की नीड्स बहुत अलग हैं, तो हमें उसको एक सेपरेट एंटिटी मानकर डिजाइन करते हैं. सो इज ट्रू फॉर दी पोस्ट इंस्टॉलेशन टेक्नोलॉजी कि अगर मैं पोस्ट इंस्टॉल की मेरी कोई रीबारिंग की एप्लीकेशन किसी भी तरह के प्रोजेक्ट में आ रही है तो उसको मेरे को यूनिक वे में ट्रीट करके डिजाइन करना पड़ेगा. ओनली देन आई कैन इंश्योर दैट इट विल बिहेव लाइक अ मोनोलिथिक स्ट्रक्चर. मीन्स जैसा कास्टिंग में होना था, बिहेव करनी थी फोर्सेस का ट्रांसफर, उसी तरह से मेरा रीबारिंग का ट्रांसफर भी होगा. एंड ओनली डिजाइन कैन इंश्योर दिस. सो प्रशांत, लाइक सिंस द एप्लीकेशंस आर सो मैच्योर एंड पीपल आर थिंकिंग सो मच बिहाइंड डिजाइनिंग एंड रीबारिंग, सो हु is the sole responsible, I mean who are the sole responsible stakeholders for ensuring safety of any structure? Very important question and need. अगर मैं simple बोलूँ अन्वेषा इसको, कौन कौन लोग involved हैं एक decision में. एक सबसे पहले एक engineer design करता है. सेकेंड एक वेंडर अपना प्रोडक्ट सप्लाई करता है जिसके बेस पर उसने डिजाइन किया होता है. थर्ड एक कॉन्ट्रैक्टर उसको एग्जीक्यूट करता है. तीन की पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं एक कनेक्शन की सेफ्टी इंश्योर करने में, सिंस फ्रॉम द इंसेप्शन ऑफ डिजाइन टिल द एक्चुअल एग्जीक्यूशन. सो इट नोबडी कैन टेक अ बैक स्टेप. तीनों की ज्वाइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू इंश्योर द सेफ्टी ऑफ द कनेक्शन. I would like to tell my viewer friends here's where Hilti comes into the picture, right Prashant? Yes, so we have solutions for designers. Main agar baat karta hu ki kaise design karna hai, theek hai, softwares ke design karna hai designer ki productivity badhane ke liye, right. Mere paas products hain jo ki safety ensure kar rahe hain, longevity 100 saal 120 saal tak स्ट्रक्चर खड़ा रहेगा तो मेरे प्रोडक्ट साथ में खड़ा रहना चाहिए. नो कंपोनेंट शुड फेल, तभी तो इसकी सेफ्टी है. एंड फाइनली मेरे पास कुछ सॉल्यूशंस है दैट इंश्योर्स द एरर फ्री इंस्टॉलेशन व्हाइल गिविंग द डॉक्यूमेंटेशन. तो आई हैव ऑन माय प्लेटर फ्रॉम द टेक्निकल एस्पेक्ट आई हैव एंड टू एंड सॉल्यूशन फॉर पोस्ट इंस्टॉल रीबारिंग. True. So, guys, I think we pretty much cleared everything. I mean, we tried to cover a lot of things. And one thing I just wanted to discuss again here, Prashant, I just wanted to bring into everybody's notice here that nowadays we come to hear on day-to-day basis that a lot of accidents are happening, buildings are collapsing, flyovers are collapsing. So, what do you think, maybe designing has some part in this or maybe rebarring? Anvesha, it is really very disheartening because I am the part of the industry. I hear a lot of news regarding the failures. Right. And if you go through the analysis, failure analysis report, it simply, if I have to put it under three classifications. So the first thing I observe or I see in the reports is इम्प्रॉपर डिज़ाइन, कि डिज़ाइन ही सही से नहीं हुआ था वो. सेकेंड चीज़ जो मेरे को समझ में आती है डेट यूज़ ऑफ पुअर और सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट्स, कि उसको सही प्रोडक्ट सही एप्लीकेशन के लिए शायद यूज़ ही नहीं हुआ, या यूज अगर सही प्रोडक्ट भी हुआ तो वो इन्फीरियर क्वालिटी का था. मे बी एनी रीज़न, हाँ, कि किसी भी कारण से ये पुअर सिलेक्शन हो सकती है, लैक ऑफ अवेयरनेस भी हो सकता है और बाकी रीजन्स भी हो सकते हैं. थर्ड थिंग विच आई सी इज इम्प्रॉपर एग्जीक्यूशन, कि डिजाइनर ने बहुत अच्छा डिजाइन किया, बहुत वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट यूज किया, बट एग्जीक्यूट ही सही से नहीं, लगाया ही नहीं सही से. मतलब मैं कोई गाड़ी भी खरीदता हूँ, अगर मेरे को चलानी नहीं आती है सही से तो इट एक्सीडेंट होना हो गए. सो इसी रिस्पेक्ट में आई वुड लाइक टू रिमाइंड माई व्यूअर फ्रेंड्स, एंड आई मेंशन दिस इन द स्टार्टिंग ऑफ आर एपिसोड एज वेल, दैट आर लास्ट एपिसोड वॉज बेस्ड ऑन दिस एस्पेक्ट ओनली, द प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एंड द करेक्ट वे ऑफ इंस्टॉलेशन. सो द वे यू इंस्टॉल अ रीबार डिपेंड्स, I mean, the quality of the rebar depends a lot on the way you install a rebar.
So, I guess we are done for today. Thank you so much, Prashant. And to all my viewer friends, if you want to know more on rebarring applications, maybe the product portfolio, the installation techniques, the tools installed for installing a rebar, please log on to our official Hilti India's page, www.hilti.in. That's our official page. And of course, you can always message me directly or comment in the chat section below, and I promise you we'll get back to you with the solutions to all your queries. So Prashant, any final words for our viewer friends? Yes, very simple. Like today we talked about the importance of designing a post-install rebar connections, and we also referred ki kuch naye codes aaye hain, codes mein amendments hui hai. So I am doing a live webinar on 1st of September, 11 a.m. to 12 p.m. Right. Means day after tomorrow, yes. On the 1st of September, 11 se 12 baje. Jisme main baat karunga, what are the latest updates in designing, latest updates in codes for designing post-installed rebar connections. Awesome, awesome. So, I would urge my viewer friends to register for this webinar. This is going to be very informative. Today we talked very general about the entire thing. But if you want to know in much more detail, please do register for the webinar. The webinar link will be posted in the comment section below. And this is it from our end for today. And I'll see you guys in the next episode, which will be coming next month. And I would like to remind you guys, if you see anything in the market, any construction related thing which you want to do at your job site or on which you want to know more, you can contact us, you can reach out to your nearest account manager, Hilti account manager. And please remember that this is the only way we gather information from our market, and we as a company work in this way. And where else you can contact the company directly. So guys, please like, share, subscribe to our channel, ask your peer group to do the same, and I'll see you in the next episode.